Today we are going to fix a squeaky clutch pedal. क्लच पेडल में से आवाज़ आती है, उसे कैसे ठीक किया जाए। तो हमें इसके लिए चाहिए कोई भी बेसिक लुब्रिकेंट स्प्रे, जैसे मैं यूज़ कर रहा हूँ चेन क्लीन एंड लूब। सो कुछ भी काम करेगा, WD-40 भी। तो सबसे पहले हमें लोकेट करना है क्लच पेडल और क्लच पेडल के पीछे का मैकेनिज़्म। जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे है हमारा क्लच का मास्टर सिलेंडर, और मास्टर सिलेंडर से एक पिवट निकलता है, एक बार निकलती है जो सीधा यहाँ क्लच पेडल के पीछे जाती है। मैं कोशिश करता हूँ आपको दिखाने की। पिवट पॉइंट ये प्लास्टिक के अंदर एक बॉल जैसा होता है, जो दबाने पे बॉल प्लास्टिक हाउसिंग के अंदर घूमती है। तो जब वो ड्राई हो जाती है, जब इससे आवाज़ आना स्टार्ट हो जाती है, सो हमें बेसिकली इसी पॉइंट को ल्यूब करना है। आपको उसके बाद इस पेडल को कम से कम भी 15-20 बार प्रेस और डिप्रेस करना है, ताकि जो लूप स्प्रे है वो प्रॉपरली इवनली स्प्रेड हो जाए। हर गाड़ी के हिसाब से इस पिवट की लोकेशन अलग होती है, किसी में ऊपर है, किसी में नीचे, किसी में साइड में, किसी में दूसरी साइड। तो आप अपने पिवट की लोकेशन अपने आप ट्रैक कर लें। You have a perfectly and silently working clutch pedal, which also became a little bit smoother than before. Thank you.